तो दोस्तों मैं इसका प्राइस दिखा रहा हूँ, आप लोग देखते रहिए कौन सा कितना प्राइस है, मेरिकल का कितना है और ये आयरन स्टेशन का कितना है और ये पीसीबी स्टैंड का कितना है। आप खुद ही देखिए, आगे मैं दिखाता हूँ क्या क्या है इस मैंने मंगवाया। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों आज ये देखिए बाबा टूल से मैं कुछ सामान ऑर्डर किया था, तो मेरे पास ये आप पहुंच गया। तो आइए इसके अंदर में क्या क्या डाला हुआ है, क्या क्या है मैं आपको दिखाता हूं और देखिए कितना कुछ मिलता है। आइए इसमें दिखाइए खाली। तो मैं इसको खोलता हूं, उसके बाद आपको दिखाता हूँ क्या क्या है क्या क्या नहीं है। तो ये देखिए, फर्स्ट टाइम तो आपने देखा, ये बाबा टूल वेबसाइट का है। तो इसको मैं खोलता हूँ, काफ़ी ज़बरदस्त पैकिंग है। क्या क्या ऑर्डर किया था मुझे भी इतना अच्छे से याद नहीं है, तो आइए पूरा ओपन करके आपको मैं दिखाता हूँ। पैकिंग तो बहुत ज़बरदस्त लग रहा है, इसको पूरा तरह दिखना चाहिए, दिखाइएगा। इतना अच्छा पैकिंग है, इसको फेंकने से भी कुछ नहीं होगा। तो आइए अभी देखता है क्या क्या है क्या क्या नहीं है। बहुत ज़बरदस्त पैकिंग। फर्स्ट टाइम इसको निकालता है, ये देखिए, ये है सोल्डरिंग स्टेशन। ये कुछ कैटलॉग मिला, इसको साइड में रखती है और उसके बाद इसके अंदर से और एक डब्बा, ये है मेन ज़बरदस्त सोल्डरिंग स्टेशन। ये देखिए, ये हो गया, ठीक है। इसके साथ आयरन का बीट भी मिला है, तो इसको साइड में रखता है। ये है आयरन रखने के लिए स्टैंड, काफ़ी मजबूत है, तो इसको भी साइड में रखता हूँ। ये है असली वाला सामान, ये इसका बीट तो बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। और ये आप लोग को पता ही होगा, यहाँ में लगेगा, ठीक है। इसको साइड रखते हैं और भी और कुछ है नहीं इसमें, खाली डब्बा है। और ये और एक सामान पैकिंग के अंदर में पैकिंग काटता हूँ। इसमें शायद यूवी लैम्प होगा, ये यूवी लैम्प मैंने ऑर्डर किया था। ये निकल गया यूवी लैम्प। पता है आपको यूवी लैम्प किस काम में आता है, तो ज़्यादा बोलने की ज़रूरी नहीं है। मोबाइल रिपेयरिंग जो भी करता है सबको पता है। ये खाली है और ये निकल गया यूवी लैम्प। ये इसके अंदर में एलसीडी फिटिंग करके रखने से फिक्स हो जाएगा। ये ऑन ऑफ के है, ये ठीक है। तो ये साइड में रखता है और ये है शायद कुछ है, तो याद तो नहीं है क्या क्या ऑर्डर किया था। ये है सबसे ज़बरदस्त, ये लगा है मुझे, तो इसको
खोलते हैं। ये देखिए, ये मैग्नेट ग्लास प्लेट है। ये इसको किस तरह लगाता है आइए दिखाते हैं। इसको इधर में रखा, मान लीजिए इस बोर्ड में काम करना है, ठीक है। इसको इस तरफ हटाइए, जिस तरफ आपका मर्जी होगा उसी तरफ फिक्स कर दीजिए इसको। बस ये हो गया फिक्स। और भी लगाना है तो लगा सकते हैं आप, इधर से उधर उठा करके लगा सकते हैं। ये मैग्नेट है। जिस तरह ये लगता है ना, ये घुमाना पड़ता है, लगाना पड़ता है, काफ़ी प्रॉब्लम होता है और बोर्ड में प्रेशर पड़ता है। ये स्प्रिंग प्रेशर करना पड़ता है इससे, तो ये बोर्ड जो है ना बैंड होने का चांस काफ़ी बहुत ज़्यादा रहता है। तो ये बोर्ड कभी बैंड नहीं होगा। छोटी बोर्ड जो होता है वो सारा आराम से अब काम कर सकता है, ठीक है ना। ये 500 का मिला मुझे और ये मात्र 120 का है। ये 500 का है, बहुत भारी है ये आप स्क्रू भी लगा सकता है, किसी बोर्ड जगह में फिक्स कर सकता है आप। लेकिन ये तो ख़त्म हो गया और तो है कुछ नहीं, आपको दिखा दिया सारा सामान। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल और लाइक कीजिएगा। और भी मैं कुछ सामान ऑर्डर किया हूँ तो वो भी आगे दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। और ये जो बाबा टूल का वेबसाइट है उसका मैं ऐप्स भी एक वीडियो में डाला हूँ और वो आप डाउनलोड कर सकते हैं, आप भी ऑर्डर कर सकता है। वो वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है दोस्तों। ओके बाय, आज के लिए अस्सलाम वालेकुम।